तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे नए वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, हमारे पास Realme C55 है। दोस्तों आपके पास भी Realme का कोई भी मॉडल है तो यहाँ पे देखें दोस्तों, जैसे हम अपने गाना को प्ले करते हैं तो हमारी आवाज़ नहीं आती। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देखेंगे, हम कोई भी अपना गाना को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इस प्रकार से। जैसे कि दोस्तों इसको हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पे देखें दोस्तों, प्ले करते हैं तो हमारा जो स्पीकर का जो है वो कट हो जाता है, यानी कि दोस्तों आवाज़ नहीं आती। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर पाएंगे कि दोस्तों जैसे हम गाना अपना प्ले करें तो हमारी आवाज़ आनी चाहिए। तो इस दोस्तों इसको आपको करना क्या है, यहाँ से आप सीधा सा बैक आएँगे। जैसे दोस्तों बैक आएँगे, यहाँ पे और भी आपको बैक आना है। जैसे दोस्तों बैक आएँगे तो यहाँ पे आपको 3 डॉट के निशान देखने को मिलेंगे, तो आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑटो प्ले वीडियोज विदाउट साउंड, ये वाला ऑप्शन आपका ऑन होगा। जैसे दोस्तों ये वाला जब तक आपका ऑन रहेगा तब तक आपका कोई भी गाना प्ले करेंगे तो आपका गाने में साउंड यानी कि दोस्तों आवाज़ नहीं आएगी। तो इसको आपको ऑफ कर देना है। जैसे दोस्तों इसे ऑफ कर देंगे, अब यहाँ से देखेंगे दोस्तों, अब हम गाना को अपने प्ले करेंगे कोई भी गाना को, तो तुरंत हमारी आवाज़ आना चालू हो जाएगी, यानी कि दोस्तों स्पीकर नहीं कट नहीं हो रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे।